Bismillahir Rahmanir Rahim. Welcome to lecture number 7 of serving to degree course. So in this lecture we will start our new chapter, which is about the hydrographic survey. Okay, so in this class or in this chapter, first we will have some introduction about the hydrographic survey. Then we will discuss the objective or the need of the hydrographic survey. Then we will have the horizontal control and vertical control, which is the primary step or the first step whenever you are doing the hydrographic survey. Okay, so you will have to establish the horizontal control and vertical control. Then we will discuss the depth and tidal measurements, okay, and position fixing techniques and sounding plan. So these will be our today class outlines. These are also the chapter outlines. In hydrographic survey, we are mostly dealing with the depth and tidal measurements, and most importantly, the position at which we are measuring the depth of water and how the plan or map will be prepared. Okay, so let's introduce that what is hydrographic survey. So from the name, it is clear that hydro mean water and graphic mean sketching or drawing a figure or preparation of map or plan. Okay, graphic mean sketching or preparation of map or plan or to draw a figure, and hydro mean water. So whenever we are dealing, yeah, whenever we are interested to prepare map or plan of a water body, so we will have to do its survey, as we have already discussed in our earlier classes, that survey is to determine the relative position of different points on the surface of Earth. Then why we are determining that relative position between the among the different points? So for the preparation of map or plan. Now similarly, hydrographic survey jo hai, it is a branch of survey in which we deal with any body of water. Okay, either if it is a running water body or if it is a still water body. Okay, suppose agar aapke paas ek lake hai, या स्ट्रीम है, या रिवर है, या एक केनाल है, ठीक है, एक लार्ज वाटर बॉडी है, फॉर एग्जांपल सी है. सो एनी टाइप ऑफ सर्वे विच यू आर परफॉर्मिंग इन एनी टाइप ऑफ वाटर बॉडी, इट विल बी कॉल्ड द हाइड्रोग्राफिक सर्वे. ठीक है, सो हाइड्रोग्राफिक सर्वे इज द ब्रांच ऑफ सर्वे विच डील विद एनी बॉडी ऑफ स्टिल और रनिंग वाटर. रिमेंबर, okay, either its velocity will be zero, mean it will be in quiet condition, it will be in still condition. For example, agar ek lake hai, okay, so if you are interested to find out the surface area of lake, to find out the depth at different points, okay, to find out the volume of water in a specific lake, okay, so it will be the study, it will be a survey of a still water body. Also, we can study, yeah, also we can survey a stream or river. For example, if you are interested to define the boundary line of the water body with the land, okay, ki water body jo hai land ke sath uski jo boundary line hai usko agar hum define kar le, yeah, if you are interested to find out the depth of the water body at different points, okay, to find out the bed configuration, कि वाटर का जो बेड है ना, ये वाटर बॉडी का जो बॉटम है उसका कॉन्फ़िगरेशन क्या है. सो इट विल बी अ काइंड ऑफ सर्वे ऑफ रनिंग वाटर. सो सिंपली वी कैन से दैट हाइड्रोग्राफिक सर्वे इज दैट ब्रांच ऑफ सर्वे इन विच वी आर डीलिंग विद एनी बॉडी ऑफ स्टिल और रनिंग वाटर. ओके, एंड हाइड्रोग्राफिक सर्वे इज यूज टू डिफाइन द शोर लाइन इन अंडर वाटर फीचर. सो नाउ दिस इज द one line definition that what we are doing in the hydrographic survey. So majorly we are doing two jobs in hydrographic survey. One is the
definition या the location of the shoreline. Okay, shoreline जो है that is nothing, just the line along which a water body meets with land. ठीक है, ये जो water body है ना, suppose अगर हमारे पास ये river है तो ये लैंड के साथ जो मीट हो रहे हैं, तो इनके ये जो बाउंड्री लाइन है, ये जो मीटिंग लाइन है, ठीक है, जो साइड होती है या कनेक्शन होती है वाटर बॉडी का लैंड के साथ, दैट इज कॉल्ड द शोर लाइन. सो अगर आपके पास एक लार्ज रिवर हो, ठीक है, सो वी आर इंटरेस्टेड टू डिफाइन दिस लाइन कि ये रिवर जो है किस तरह लैंड के साथ मीट हो रहे हैं. सो हमारे पास एक ओपन ट्रेवर्स बन रहा है, ठीक है, तो इस बाउंड्री लाइन को, इस मीटिंग लाइन को अगर आप लोकेट करते हैं, डिफाइन करते हैं, इसके डायरेक्शन फाइंड करते हैं, इसके लेंथ फाइंड करते हैं, सो दैट लाइन इज कॉल्ड द शोर लाइन. ठीक है, सो इन हाइड्रोग्राफिक सर्वे मेजरली वी आर इंटरेस्टेड टू डिफाइन और लोकेट द शोर लाइन ऑफ अ वाटर बॉडी, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली जो होते हैं, वी आर इंटरेस्टेड टू नो अबाउट द अंडर वाटर फीचर्स कि अगर एक वाटर बॉडी है तो उसके बेड में क्या है, उसके बेड की कंडीशंस क्या है, रॉक्स है वहां पे, सैंड है, या उसमें डिप्रेशंस हैं, या लेवल एरिया है, वहां पे रिसोर्सेस कहाँ पे हैं, कितने हैं, कितने डेप्थ में हैं. ठीक है, सो बेड का जो कॉन्फ़िगरेशन है या वाटर बॉडी का जो बॉटम है उसकी जो फीचर्स है, वी आर इंटरेस्टेड इन दैट वन. सो इन हाइड्रोग्राफिक सर्वे we are defining or locating the shoreline, and most importantly we are interested to know about the underwater features, to know about the bed configuration of a water body. Okay, in hydrographic survey are made to acquire and present data on lake, bay or harbors. Okay, so in hydrographic survey we can deal with any type of water bodies, either if it is lake, bay or harbor. Okay, हार्बर जो है, दीज आर दी शेल्टर बॉडी होती है वाटर की, जहाँ पे शेप्स अवर बूट्स जो है उसको पार्क करते हैं. ठीक है, जिस तरह बंदरगाहें होती है ना, जो जहाँ पे लार्ज साइज की शेप्स होते हैं, क्रूज होते हैं या बोट्स होते हैं, उसको जहाँ पे पार्क करते हैं ना, साइड पे खड़े करते हैं, तो उसके लिए एक स्पेसिफिक कंस्ट्रक्शन करना होता है. या जनरली यू कैन ऑल्सो से दैट हाइड्रोग्राफिक सर्वे इज रिक्वायर्ड फॉर any type of structure which can be constructed in water bodies. For example, in irrigation, suppose agar aap ek river se ek canal nikalna chahte hain, to ye canal jo hai kahan se out hoga water body se, yahan pe kis tarah aap structure construct karenge, so for that purposes hydrographic survey will be required. Similarly, if you are interested to find out the cross-sectional area of a river or stream or natural water body, again hydrographic survey will be required. If you are interested to construct a bridge across a water body, again hydrographic survey will be required. Similarly, most importantly, if you are interested to construct a dam, again hydrographic survey will be required to know about the characteristics and the bed configuration of the water body. Usko apni study karna hoga. And लार्ज वाटर बॉडीज जो होते हैं हमारे पास, सपोज अगर लार्ज सी है, ठीक है, जहाँ पे शिप्स और क्रूज जो हैं उनकी मोमेंट होती है, एक्सपोर्ट और इंपोर्ट होते हैं, सो रिमेम्बर एवरी जो लार्ज साइज के प्लेन्स होते हैं उनका एक स्पेसिफिक पाथ होता है, उनको एक कांस्टेंट डेप्थ रिक्वायर्ड होता है फॉर द मोमेंट. ठीक है, तो क्या करते हैं कि हम साउंडिंग चार्ट प्रिपेयर करते हैं, या पे अगर ये मैप आपको नजर आ रहा हूँ, सो इसको साउंडिंग चार्ट कहते हैं. ठीक है, या इसको जस्ट डेप्थ चार्ट भी कहते हैं. इसमें ये लाइंस आप देखें, ये लाइन जो है, दीज आर जॉइनिंग द पॉइंट्स ऑफ इक्वल डेप्थ. मीन ये एक लाइन है ना, तो इस लाइन की हर एक पॉइंट पे जो डेप्थ है वो सेम होगा. तो अब देखें, हर एक प्लेन या शेप जो होते हैं या लार्ज साइज की क्रूज होते हैं, उनको एक कांस्टेंट डेप्थ रिक्वायर्ड होते हैं फॉर द मोमेंट इन वाटर बॉडीज. तो क्या करते हैं हम कि ये नेविगेशन मैप्स प्रिपेयर करते हैं, मीन अपने आपने जो है रिवर के या लार्ज सी के हर एक पॉइंट के डेप्थ मेजर करना होते हैं, फिर इक्वल डेप्थ की जो पॉइंट्स हैं
उनको आप ज्वाइन कर लें, सो यू विल गेट अ लाइन विच विल रिप्रेजेंट इक्वल डेप्थ, या विच विल रिप्रेजेंट अ कांस्टेंट डेप्थ। सो फिर वो एक कांस्टेंट पाथ होता है, वो एक स्पेसिफिक पाथ होता है जिसके ऊपर जो है शिप फिर मूव होता है, या शिप जो है वो फिर ट्रेवल होता है, ठीक है। सो प्रिपरेशन ऑफ नेविगेशन मैप है, या स्टडी ऑफ अंडर वाटर फीचर्स हैं, ठीक है। फॉर ऑल दीज पर्पजेज वी नीड हाइड्रोग्राफिक सर्वे, ठीक है। इन सिंपली वी कैन से दैट इफ एनी टाइप ऑफ सर्वे यू आर परफॉर्मिंग इन एनी टाइप ऑफ वाटर बॉडी, it will be called the hydrographic survey, okay. Hydrographic survey comprises all survey made for the determination of the shoreline, okay. Most important the hydrographic survey mein kya hote hai, ya hydrographic survey mein hum kya karte hai, to sabse pehle jo hota hai we are interested to define the shoreline, theek hai. Jis tarah yahan pe dekhe agar ye ek lake hai, ek water body hai, to iski hum ye boundary define karte hai कि हाउ द वाटर बॉडी इज कनेक्टेड विद लैंड, या हाउ द वाटर बॉडी इज मीटिंग विद द लैंड सरफेस। तो इसकी ये जो बाउंड्री आप डिफाइन करते हैं इसको शोर लाइन कहते हैं। तो अगेन यू विल हैव टू डू अ काइंड ऑफ ओपन ट्रेवर्स सर्वे, ट्रेवर्सिंग सर्वे आपने करना होगा ना, कि ये एक लाइन है, फिर इस तरह लाइन है, फिर इस साइड पे लाइन है, तो हर एक लाइन की अपनी बियरिंग मेजर करना होगा, हर एक लाइन की अपनी जो है डिस्टेंस ऑब्जर्व करना होगा, ठीक है। एंड देन यू कैन ड्रॉ इट इन अ लार्ज साइज ऑफ मैप और प्लेन, ओके। सो टू डिटरमाइन द शोर लाइन, टू डिफाइन द शोर लाइन, टू इंडिकेट या टू लोकेट द शोर लाइन, ओके। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली साउंडिंग, साउंडिंग इज नथिंग, दैट इज जस्ट द मेजरमेंट ऑफ द डेप्थ ऑफ वाटर, ठीक है, कि डिफरेंट पॉइंट्स पे आप इस वाटर बॉडी की जो है डेप्थ को मेजर कर लें। Again, that is required for different purposes, as we have discussed, for navigation purposes, okay, for volume of cut purposes or volume of filling purposes. If you are doing any type of, or you are constructing any type of engineering structure, so aapne ek water body ke different points pe depth ko measure karna hoga. That is called the sounding. So ye ek important operation hota hai hydrographic survey mein. Characteristics of the bottom hai, again बॉटम को आपने स्टडी करने, सपोज कि कहाँ पे रॉक्स हैं, सैंड बार्स कहाँ पे हैं, ठीक है, बॉटम जो है या बेड जो है वो लेवल है, उसमें अंडुलेशंस हैं, बिकॉज फॉर डिफरेंट, अगेन फॉर डिफरेंट स्ट्रक्चर्स आपने बॉटम को स्टडी करना होगा, वाटर बॉडी के बेड को स्टडी करना होगा, ठीक है। एरिया सब्जेक्टेड टू स्कोरिंग एंड सेल्टिंग, ठीक है, अगर एक रिवर है या वाटर बॉडी है, एंड यू आर इंटरेस्टेड कि कौन सी एरिया से इरोजन काज हो रहा है, ठीक है, जो बेड से पार्टिकल है वो डिटेच होके वाटर के साथ जो है वो मूव हो रहे हैं, कौन सा एरिया जो है वो स्कॉर हो रहा है या इरोजन वहां पे हो रहा है, और कौन से एरिया में या कहाँ पे जो है पार्टिकल डिपॉजिट हो रहा है, सिल्टेशन कहाँ पे हो रहा है, ठीक है। सो यू कैन फाइंड आउट दैट एरियाज। सिमिलरली डेप्थ अवेलेबल फॉर नेविगेशन, ठीक है, अगर एक रिवर है तो पाथ ऑफ नेविगेशन आपने डिफाइन करना है, कि एक शिप है या एक क्रूज है वो कौन से पाथ को फॉलो करेगा, ठीक है, या कौन से पाथ पे वो मूव होगा, वो ट्रेवल होगा। सो अगेन फॉर दैट पर्पसेस यू विल हैव टू प्रिपेयर द नेविगेशन चार्ट, ओके। वेलोसिटी एंड कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ फ्लो वाटर, ओके, सो इफ यू आर इंटरेस्टेड टू नो अबाउट द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द फ्लोइंग वाटर, की इसकी वेलोसिटी कितनी है, डिस्चार्ज कितने है उसकी, ठीक है, अदर फ्लो जो है प्रॉपर्टीज कितने हैं उसके, सो अगेन यू विल हैव टू डू या यू विल हैव टू टेक सम मेजरमेंट्स व्हिच विल बी कॉल्ड द हाइड्रोग्राफिक सर्वे। इवन यू कैन आल्सो फाइंड आउट द फिजिकल एंड केमिकल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ वाटर, कि उसकी फिजिकल एनालिसिस आप कर ले, केमिकल एनालिसिस आप कर ले, सो दे विल बी आल्सो अ काइंड ऑफ सर्वे, ठीक है, यू आर गेटिंग इंफॉर्मेशन फ्रॉम द वाटर बॉडीज, ओके। Similarly, the location of bodies, lighthouses, rocks, sandbars, okay, these are something which are required for the navigation purposes, okay, for the ships and boats and large size of planes required these types of signals, okay, these are different types of signals, and also to locate ke rocks kahan pe hain, sandbars kahan pe hain, okay, so for
दिस पर्पजेज, या हाइड्रोग्राफिक सर्वे जो होते हैं उसमें शोर लाइन की डिफिनीशन होता है, उसको लोकेशन होता है, साउंडिंग हम करते हैं, डेप्थ मेजर करते हैं डिफरेंट पॉइंट्स पे, एंड वी आर इंटरेस्टेड टू नो अबाउट द करेक्टरिस्टिक्स ऑफ द बेड ऑफ वाटर बॉडी. ऑल्सो ये फाइंड करना होता है कि कौन से एरिया में इरोजन काज हो रहा है, कौन से एरिया जो है वो अभी सिल्टेशन हो रहे हैं, ठीक है, और नेविगेशन चार्ट को प्रिपेयर करते हैं. तो ऑल ऑफ दीज कम अंडर द हाइड्रोग्राफिक सर्वे. क्लियर है जी? क्लियर? यस सर. यस सर. अच्छा, नाउ ऑब्जेक्टिव ऑफ हाइड्रोग्राफिक सर्वे एंड इलेक्ट्रॉनिक चार्टिंग है कि क्यों हम करते हैं हाइड्रोग्राफिक सर्वे को, ठीक है. सो हमने तो थोड़ा सा इंट्रोड्यूस किया कि हाइड्रोग्राफिक सर्वे क्या है और हाइड्रोग्राफिक सर्वे में हम क्या करते हैं, ठीक है. नाउ हाइड्रोग्राफिक सर्वे हम क्यों करते हैं, उसकी नीड क्या है या उसकी ऑब्जेक्टिव क्या है. तो सी, मोस्ट ऑफ द इंजीनियरिंग स्ट्रक्चर्स जो हैं वो वाटर बॉडी के साथ रिलेटेड होते हैं. एक तो ये पॉइंट है. दूसरा पॉइंट ये है कि जो ऑफशोर इंजीनियरिंग का नाम अगर आप लोगों ने सुना हुआ है, ऑफशोर इंजीनियरिंग, ठीक है, जिसमें जो इसको शिपिंग इंडस्ट्री भी कहते हैं, लार्ज साइज की जो क्रूज होते हैं या शिप्स होते हैं जो एक कंट्री से दूसरी कंट्री तक इंपोर्ट और एक्सपोर्ट करते हैं, तो उसको किस तरह आप जो है लोड और अनलोड करेंगे, किस तरह आप उसको उन शिप्स को पार्क करेंगे वाटर बॉडीज में. सो अगेन डिफरेंट टाइप्स ऑफ हाइड्रोलिक स्ट्रक्चर्स विल बी रिक्वायर्ड. सिमिलरली सर्चिंग ऑफ रिसोर्सेज, ठीक है, अगर आपने सपोज ऑयल और गैस की सर्चिंग करनी है वाटर बॉडीज में, सो उसके लिए हम क्या करते हैं, ड्रिलिंग करते हैं ना, वेल्स और रिग्स जो है उसको ड्रिल करते हैं. नॉर्मली 100 माइल से ज्यादा उसकी डेप्थ होते हैं, ठीक है. सिमिलरली आइसलैंड जो है वो कंस्ट्रक्ट करते हैं फॉर द रिक्रिएशनल पर्पजेज, ठीक है. सो फॉर ऑल दीज यू विल हैव टू स्टडी द करेक्टरिस्टिक्स ऑफ द वाटर बॉडीज, ओके. तो ये उसकी ऑब्जेक्टिव है. देखें व्हाई वी नीड हाइड्रोग्राफिक सर्वे, तो एज वी हैव डिस्कस्ड दैट ऑफशोर इंजीनियरिंग एंड द शिपिंग इंडस्ट्रीज हैव कंटिन्यूड टू एक्सपेंड. मीन आजकल जो है ऑफशोर इंजीनियरिंग कंटिन्यूअसली एक्सपेंड हो रहा है. एक कंट्री की जो इकोनॉमिकल ग्रोथ होते हैं वो डिपेंड होते हैं किसमें, ऑफशोर इंजीनियरिंग पे, दैट हाउ यू आर इंपोर्टिंग एंड एक्सपोर्टिंग योर प्रोडक्ट्स, ठीक है. तो शिप्स को, लार्ज साइज की क्रूज को और बोट्स को आप किस तरह लोड करेंगे, अनलोड करेंगे, उसको किस तरह पार्क करेंगे. अगेन एक बंदरगाहें जो होते हैं, पोर्ट जो होते हैं, सी पोर्ट जो होते हैं, उसको कंस्ट्रक्ट करना होता है. सो दैट इज अ कंप्लीट ब्रांच ऑफ द हाइड्रोग्राफिक सर्वे, ठीक है. सिमिलरली डिफरेंट रिग्स जो होते हैं या वेल्स होते हैं फॉर सर्च ऑफ द डिफरेंट रिसोर्सेज लाइक ऑयल एंड गैस, मोस्टली ये जो होते हैं ये 200 किलोमीटर तक वो सर्चिंग करते हैं ना अंडर वाटर में, अंडर वाटर जो है वो रिग्स या वेल्स कंस्ट्रक्ट करते हैं. सो अगेन उसके लिए आपने हाइड्रोग्राफिक सर्वे करना होगा कि बेड की करेक्टरिस्टिक्स क्या है, रॉक्स हैं या उसकी ज्योग्राफी क्या है, ठीक है. सो देट इज देट कम देट ऑल्सो कम अंडर द हाइड्रोग्राफिक सर्वे. ऑफशोर आइसलैंड आर कंस्ट्रक्टेड ऑफ डिग्रेडेड मटीरियल टू सपोर्ट मेरीन स्ट्रक्चर्स, ठीक है. ऑफशोर आइसलैंड कंस्ट्रक्ट करते अगेन फॉर देट जो भी स्ट्रक्चर आप कंस्ट्रक्ट करते हैं वाटर बॉडीज में, सपोज इफ इट इज अगर हार्बर है या अगर कोई पोर्ट है, ठीक है, उसको मेरीन स्ट्रक्चर्स कहते हैं. हार्बर्स डेप्थ अप टू 80 फीट आर रिक्वायर्ड टू एकोमोडेट द लार्जर शिप्स एंड टैंकर्स, ओके. इन जहाँ पे जो शिप्स और बोट्स पार्क होते हैं उसको हार्बर कहते हैं, ठीक है, शेल्टर्ड वाटर बॉडी होती है. सो अगेन वहाँ पे कोई कुछ फाउंडेशन कंस्ट्रक्ट करने होंगे, कुछ जो है स्ट्रक्चर्स कंस्ट्रक्ट करने होंगे. सो अगेन फॉर दैट पर्पजेज आपने वाटर बॉडी का जो बेड है या बॉटम है, समटाइम्स उसको लेवल करना होता है, वहाँ पे कटिंग करनी होती है या फिलिंग करनी होती है, वहाँ पे फाउंडेशन कंस्ट्रक्ट करना है, सो अगेन यू विल नीड द हाइड्रोग्राफिक सर्वे. कंटेनराइजेशन हैज बिकम एन एफिशिएंट एंड प्रेफर्ड मेथड ऑफ कार्गो हैंडलिंग, ठीक है, जो लार्ज साइज के
जो लार्ज साइज पे या लार्ज कैपेसिटी की जो इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट होते हैं, तो वो जो शिप्स होते हैं वो लार्ज साइज के होते हैं. सो अगेन यू विल हैव टू हैंडल इट, ठीक है, एंड टू डिमांड फॉर द डिमांड ऑफ फॉर रिक्रिएशनल ट्रांसपोर्टेशन जो बीचेस डेवलप्ड करते हैं सी साइड पे, ठीक है, टू अगेन जिस जहाँ से आप जो है अपना इकोनॉमिकल ग्रोथ कर सकते हैं. सो सिंपल ये है कि वाटर बॉडी में डिफरेंट स्ट्रक्चर कंस्ट्रक्ट करने होते हैं, एंड फॉर देट यू विल नीड हाइड्रोग्राफिक सर्वे. ओके, सो अगेन इन वन लाइन वी कैन डिफाइन द हाइड्रोग्राफिक सर्वे दैट इट इज हाइड्रोग्राफिक सर्वे आर यूज टू डिफाइन द शोर लाइन एंड अंडर वाटर फीचर. ओके, एंड समटाइम वी आर इंटरेस्टेड टू डिटरमाइन द वाटर डेप्थ. नाउ सी, ये जो डिफरेंट फैक्टर्स हमने डिस्कस की ना, इसके लिए हमने क्या करना होता है, वाटर डेप्थ को डिटरमाइन करना होता है कि अगर एक स्पेसिफिक एरिया में आप ये स्ट्रक्चर कंस्ट्रक्ट करते हैं तो वहां पे वाटर का डेप्थ कितना है, ठीक है, वहां पे बेड की करेक्टरिस्टिक्स क्या है, रॉक्स कहाँ पे हैं, सैंड्स कहाँ पे हैं, ठीक है, या अगर आप सपोज ड्रिलिंग करते हैं फॉर द सर्च ऑफ डिफरेंट रिसोर्सेज तो कितना मटीरियल आपने निकालना होगा, ठीक है, या अगर किसी एरिया की आप फिलिंग करते हैं तो यू विल हैव टू डिटरमाइन द वॉल्यूम ऑफ फिलिंग मटीरियल, ठीक है. ऑल्सो आपने ये भी इवॉल्वेट करना है कि एक वाटर बॉडी है उसमें कौन से एरिया से इरोजन हो रहे हैं, कौन से एरिया में डिपोजिशन हो रहे हैं, ठीक है. अगर एक वाटर बॉडी है उसमें पोल्यूशन है तो अगेन यू कैन फाइंड आउट कि ये पोल्यूशन कहाँ से आ रहा है, डिटरमाइनिंग द सोर्सेज ऑफ पोल्यूशन, ये भी हाइड्रोग्राफिक सर्वे में आ रहा है, ठीक है. एंड ऑल्सो डिटरमाइनिंग द प्रोफाइल एंड क्रॉस सेक्शन ऑफ रिवर्स, ठीक है, अगर एक रिवर है तो उसका प्रोफाइल अगर आप स्टडी करते हैं, उसका क्रॉस सेक्शन आप स्टडी करते हैं, तो फॉर दैट पर्पसेस वी विल नीड द हाइड्रोग्राफिक सर्वे. ओके, एंड सर ये ऑफशोर आइलैंड ये क्या है, किधर किधर है, ठीक है, ऑफशोर साइड में. ऑफशोर आइलैंड जो है ये लार्ज साइज की जो सीज होते हैं ना वहां पे, मीन अब एक स्ट्रक्चर कंस्ट्रक्ट करते हैं लैंड पे कनेक्टेड विद द वाटर, ठीक है, तो अगेन ये किस लिए यूज होगा, इट विल बी यूज फॉर द पार्किंग ऑफ डिफरेंट शिप्स और क्रूज और बोट्स, ठीक है. सिमिलरली दैट एरिया कैन बी यूज्ड फॉर द रिक्रिएशनल पर्पसेस, तो उसको ऑफशोर ये जो स्ट्रक्चर्स आप कंस्ट्रक्ट करते हैं, सो दैट इज अ ब्रांच ऑफ सिविल इंजीनियरिंग व्हिच इज कॉल्ड द ऑफशोर इंजीनियरिंग, और ये जो एरिया होता है उसको ऑफशोर आइसलैंड कहते हैं, ठीक है. या इस तरह भी एरिया आपने फाइंड करना होता है कि जहां पे आप लोग देखें ना हमारे जो वेस्ट मटीरियल होते हैं उसको हमने डिपॉजिट करना होता है, डैम करना होता है वाटर बॉडीज में. सो अगेन उसके लिए इस तरह एक जगह कंस्ट्रक्ट करते हैं कि आपकी जो वेस्ट मटेरियल है वो वहां पे आप डाल के उसकी ऊपर फिर जो है फिलिंग करती है कि वो मटेरियल जो है वो वाटर की बेड में जो है वो डैम हो जाए, तो उस जगह को भी आप ऑफशोर आइसलैंड कह सकते हैं. या आइसलैंड के ये एरिया भी हो सकते हैं कि सपोज वाटर की बीच में आप इस तरह कोई आप कंस्ट्रक्शन कर ले विच कैन बी यूज फॉर द रिक्रिएशनल पर्पसेस, ठीक है. सर सर ये हार्बर जो होता है फॉर डेप्थ, हाँ हार्बर जो है तो सर ये एक शेल्टर्ड, इसकी ये शेल्टर्ड बॉडी होती है ना वाटर की, जहाँ पे शिप्स और बोट्स जो होते हैं उसको साइट पे कर देते हैं. तो मोस्टली जो लार्ज साइज के शिप्स और क्रूज होते हैं उसको तकरीबन 80 फीट तक डेप्थ रिक्वायर्ड होता है. तो अब देखिए वाटर बॉडी जो होता है उसका डेप्थ यूनिफॉर्म और वो रिक्वायर्ड 80 फीट का नहीं होता ना, अप टू 80 फीट. तो आपने क्या करना है, तो पहले आपने सर्वे करना है कि सपोज अगर यहाँ पे आपने हार्बर कंस्ट्रक्ट करना है तो पहले आपने इस एरिया का स्टडी करना होगा कि यहाँ पे रॉक्स हैं, सैंड्स हैं, इसमें एंडुलेशन क्या है या लेवल एरिया है और इसका डेप्थ कितना है, ठीक है. पहले आपने ये सर्वे करना होगा. अब आपको कितना डेप्थ रिक्वायर्ड है, फॉर एग्जाम्पल 40 फीट रिक्वायर्ड है, तो अवेलेबल डेप्थ कितना है, रिक्वायर्ड डेप्थ कितना है, तो कितने डेप्थ तक आपने कटिंग करनी है, तो वो वॉल्यूम भी आपके पास आ जाएगा,
ठीक है, तो उसको हाइड्रोग्राफिक सर्वे, ये हाइड्रोग्राफिक सर्वे का नीड है कि व्हाई वी नीड हाइड्रोग्राफिक सर्वे, क्लियर? यस सर। Now, in hydrographic survey, most importantly, we are interested to measure the tides per sea coast, mean construction of the sea defense work, harbors, etc. ठीक है, mean any types of structure अगर आप construct करते हैं water body में, तो आपने उसके लिए water के study करना होगा. Similarly, determination of the bed depth, which is called the sounding. They mean again for any type of the structure. आपने वाटर बॉडी के डेप्थ को मेजर करना होगा. सो जो की हाइड्रोग्राफिक सर्वे का जो की ब्रांच है वो साउंडिंग है. ठीक है, सो साउंडिंग नेविगेशन के लिए भी रिक्वायर्ड होता है. जिस तरह हमने डिस्कस की ना कि एक रिवर होते हैं तो उसकी हर एक जगह से जो है एक शिप पास नहीं हो सकता. शिप के लिए या क्रूज के लिए जो एक यूनिफॉर्म डेप्थ रिक्वायर्ड होता है, एक कॉन्स्टेंट डेप्थ रिक्वायर्ड होता है. ठीक है, तो हम क्या करते हैं कि पूरी सी का या पूरी रिवर का सर्वे करते हैं, डिफरेंट पॉइंट्स पे जो है डेप्थ मेजर करते हैं. ठीक है, फिर इक्वल डेप्थ के जो पॉइंट्स हो उनको आप जॉइन कर लें. तो अब देखिए ये लाइन जो है ये क्या है, दिस लाइन इज रिप्रेजेंटिंग अ यूनिफॉर्म डेप्थ. ये मीन इस लाइन पे जो भी पॉइंट होगा उसका डेप्थ सेम होगा. तो फिर ये क्या होता है, ये पाथ होता है उस शिप के लिए या क्रूज के लिए, वो इस स्पेसिफिक पाथ पे फिर ट्रेवल करते हैं. ठीक है, सो अगेन हमने क्या किया, दैट इज द साउंडिंग टू डिटरमाइन द बेड डेप्थ ऑफ द रिवर या द वाटर बॉडी फॉर द नेविगेशन पर्पसेस. आल्सो वी आर इंटरेस्टेड टू लोकेट द रॉक्स और सैंड बार्स या नेविगेशन लाइट्स होते हैं. ठीक है, या वी आर इंटरेस्टेड टू लोकेट द अंडर वाटर वर्ल्ड्स कि कितना वॉल्यूम आपने एक्सकेवेट करना है फॉर एनी टाइप ऑफ स्ट्रक्चर. ठीक है, सो डिटरमिनेशन ऑफ द बेड डेप्थ जो है ये ऑब्जेक्टिव होता है हाइड्रोग्राफिक सर्वे का. सिमिलरली डिटरमिनेशन ऑफ द डायरेक्शन ऑफ करंट. ठीक है, कि अक्सर जो लार्ज वाटर बॉडीज जो होते हैं वो विजिबली वो आपको तब नजर आएंगे कि ये स्टिल वाटर बॉडी है. ठीक है, लेकिन उसकी कुछ ना कुछ वेलोसिटी होती है, उसकी जो मोमेंट डायरेक्शन होता है, करंट का जो डायरेक्शन होता है वो फाइंड करना होता है. ठीक है, सो दैट विल बी कॉल्ड द हाइड्रोग्राफिक सर्वे. सिमिलरली लोकेशन ऑफ सेवियर आउटफॉल है. ठीक है, जो पाइपलाइंस होते हैं जो पॉल्यूटेड वाटर कलेक्ट करते हैं होम से, उसको सेवरेज सिस्टम कहते हैं. आप लोगों ने इन्वायरमेंटल में पढ़ा होगा. तो अब जो ये सेवरेज सिस्टम जो है ये किस तरह आपने एक वाटर बॉडी के साथ कनेक्ट करना है. ठीक है, तो उस पॉइंट को आउटपाल पॉइंट कहते हैं. तो ये जो सेवरेज सिस्टम होता है, जो लास्ट पाइपलाइन होता है उसको मेरे ख्याल में ट्रंक पाइपलाइन कहते हैं. ठीक है, मीन एक तो हर एक हाउस से एक पाइपलाइन निकलता है, फिर वो डिफरेंट हाउसेस के कनेक्ट होके ब्रांच बन जाता है, फिर वो मेन के साथ कनेक्ट होते हैं, फिर मेन जो है मीन पूरा एरिया का जो है एक पाइप के साथ कनेक्ट होते हैं, विच इज कॉल्ड द ट्रंक. फिर ये ट्रंक जो है ये आपने रिवर को के साथ या सी के साथ किस तरह कनेक्ट करना है, दिस पॉइंट इज कॉल्ड द आउटपाल पॉइंट. सो उसके लिए बेस्ट लोकेशन सेलेक्ट करना, अगेन दैट इज द ऑब्जेक्टिव ऑफ द हाइड्रोग्राफिक सर्वे. ठीक है, एंड ऑल्सो इफ यू आर इंटरेस्टेड कि एक वाटर बॉडी है तो कहाँ पे जो है सेल्टिंग हो रही है, इरोजन हो रहा है, so to determine that areas that will be the objective of hydrographic survey. ठीक है, measurement of quantity of water and flow of water. okay, if you are interested in the characteristics of flowing water, इसकी velocity कितनी है, discharge कितने हैं, other इसकी physical and chemical characteristics कितने हैं, so for that purposes you will have to do the hydrographic survey. Okay, so that was just the introduction and objective of hydrographic survey. Now, before going into any type of hydrographic survey, first you will have to establish the horizontal and vertical control. Okay, first you will have to establish the horizontal and vertical control. See, hydrographic survey jo hai, that is the सेम मोड ऑफ प्रोसीजर इज अडॉप्टेड इन द टोपोग्राफिक सर्वे. जिस तरह आप टोपोग्राफिक सर्वे करते हैं ना किसी लैंड एरिया के लिए,
टोपोग्राफिक सर्वे में हम क्या करते हैं, टोपोग्राफिक मैप जो होते हैं, टोपोग्राफिक मैप या दैट इज जस्ट डिफाइनिंग द फीचर ऑफ द अर्थ सरफेस। देखिए टोपोग्राफिक मैप क्या करते हैं, एक लैंड सरफेस है ना, उसकी फीचर्स को रिप्रेजेंट करते हैं। फीचर्स क्या होते हैं लैंड सरफेस के, कि कहाँ पे हिली एरिया है, कहाँ पे रिजेस है, कहाँ पे वैलीज है, कहाँ पे प्लेन एरिया है, ठीक है, कहाँ पे जो है सपोज एक रिवर है, कहाँ पे ट्रीज है, कहाँ पे बिल्डिंग्स हैं। तो दीज विल बी द डिफरेंट फीचर्स रिप्रेजेंटेड बाई अ मैप विच इज कॉल्ड द टोपोग्राफिक मैप। तो उसके लिए आप जो सर्वे करते हैं दैट इज कॉल्ड द टोपोग्राफिक सर्वे। नाउ सिमिलर मोड ऑफ सर्वे कैन बी अडॉप्टेड फॉर द हाइड्रोग्राफिक सर्वे, ठीक है, या जो प्राइमरी रिक्वायरमेंट होते हैं ना, द प्राइमरी रिक्वायरमेंट इन्वॉल्व्स शोविंग द टोपोग्राफिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ द अंडर वाटर फीचर्स। मीन एक्चुअली वाटर वाटर का जो वाटर बॉडी का जो बेड है ना, या जो बॉटम है, उसकी हम टोपोग्राफिक कॉन्फ़िगरेशन फाइंड करते हैं। दैट इज द की ऑब्जेक्टिव ऑफ द हाइड्रोग्राफिक सर्वे, ठीक है, कि जो बेड ऑफ वाटर बॉडी है या जो बॉटम है ना, उसका अंडर वाटर फीचर आप फाइंड कर ले, उसकी जो बेड का जो कॉन्फ़िगरेशन है या बेड का जो टोपोग्राफिक मैप है वो आप ड्रॉ कर ले। सो जो रिजल्टेंट प्रोडक्ट होगा या जो रिजल्टेंट मैप होगा, इट विल बी सिमिलर टू अ टोपोग्राफिक मैप ऑफ अ लैंड। जिस तरह हमारे पास एक लैंड का टोपोग्राफिक मैप होता है, तो हमारे पास जो लैंड सरफेस होते हैं उसमें ईच एंड एवरी फीचर जो होते हैं वो क्लियरली विजिबल होते हैं, उसको हम प्रैक्टिकली ऑब्जर्व कर सकते हैं, वो हमको विजिबल होते हैं। लेकिन अंडर वाटर फीचर जो है ये हमको विजिबल नहीं होता। हाँ, अगर वाटर जो है वो शेलो वाटर है, डेप्थ कम है, वाटर क्लियर है, तो फिर आपको डेप्थ विजिबल होगा, बेड जो है वो विजिबल होगा। लेकिन अगर डेप्थ ज़्यादा हो फिर बेड जो है वो आपको विजिबल नहीं होगा। तो जो सर्वेयर होते हैं या जो मेथड ऑफ सर्वेइंग होंगे वो डिफरेंट होंगे, लेकिन ऑब्जेक्टिव जो है वो सेम होगा। जिस तरह हम एक लैंड की टोपोग्राफिक मैप प्रिपेयर करते हैं, उसी तरह हाइड्रोग्राफिक सर्वे में हम वाटर बॉडी की बेड की टोपोग्राफिक मैप प्रिपेयर करते हैं, लेकिन मेथड्स ऑफ सर्वे डिफरेंट होते हैं, कास्ट डिफरेंट होते हैं, एक्यूरेसी भी डिफरेंट होती है। मीन सेम एक्यूरेसी कैन नॉट बी अचीव्ड फॉर द हाइड्रोग्राफिक सर्वे, या इसका कास्ट भी ज्यादा होगा। सो द केयरफुल प्लानिंग एंड प्रिपरेशन आर एसेंशियल फॉर एनी अंडरटेकिंग। मीन जब भी आप हाइड्रोग्राफिक सर्वे करते हैं तो प्रॉपरली आपने केयरफुल प्लानिंग करनी होगी और प्रिपरेशन करनी होगी। अच्छा, अब बात यह है कि जब आप जिस तरह लैंड की एक टोपोग्राफी फाइंड करते हैं या लैंड का अगर एक टोपोग्राफिक सर्वे आप करते हैं, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, देखिए सबसे पहले अगर ये एरिया है तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि इसके बाउंड्री पॉइंट्स को डिफाइन करते हैं, बाउंड्री पॉइंट्स को डिफाइन करते हैं, या हम रेफरेंस पॉइंट्स लेते हैं, ठीक है, स्टैंडर्ड पॉइंट्स लेते हैं, रेफरेंस पॉइंट्स लेते हैं, जिसकी बेस पे फिर हम अदर पॉइंट्स की पोजिशन फाइंड करेंगे। समझ आ रहे हैं ना, अब सपोज अगर ये बाउंड्री पॉइंट्स हैं, इसको हमने लोकेट कर दिया, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि इनकी पोजीशन डिफाइन करते हैं। ये आपके पास स्टैंडर्ड पॉइंट होगा, ये आपके पास रेफरेंस पॉइंट होगा, ठीक है। अब इस एरिया में कहीं भी अगर एक पॉइंट है, कहीं भी अगर एक पॉइंट है, तो फिर इस पॉइंट का पोजीशन हम किस तरह डिफाइन करेंगे, दैट विल बी डिफाइंड विद रिस्पेक्ट टू दीस स्टैंडर्ड पॉइंट्स, कि ये इस पॉइंट से कितने डिस्टेंस पे है और कितने एंगल पे है, या ये पॉइंट जो है इस स्टैंडर्ड पॉइंट से कितने डिस्टेंस पे है, दूसरे पॉइंट से कितने डिस्टेंस पे है। रिमेंबर हमने स्टार्ट में डिस्कस किया हुआ है कि किसी भी पॉइंट को अगर आप लोकेट करते हैं तो उसको आप तीन मेथड से लोकेट कर सकते हैं, ठीक है, या आपको दो पॉइंट से डिस्टेंस रिक्वायर्ड होता है, दो स्टैंडर्ड पॉइंट से आपको डिस्टेंस रिक्वायर्ड होता है किसी भी पॉइंट को लोकेट करने के लिए, या आपको एक डिस्टेंस और एक एंगल रिक्वायर्ड होते हैं, और या आपको दो एंगल्स रिक्वायर्ड होते हैं। समझ आ रहे हैं ना, इन किसी भी पॉइंट को लोकेट करने के लिए, किसी भी पॉइंट की पोजीशन को डिफाइन करने के लिए आपको
दो इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड होते हैं विद रिस्पेक्ट टू दी रेफरेंस पॉइंट, या रेफरेंस, दो रेफरेंस पॉइंट्स, या आपको डिस्टेंस रिक्वायर्ड होते हैं, या आपको एक डिस्टेंस और एक एंगल रिक्वायर्ड होते हैं, या आपको दो एंगल्स रिक्वायर्ड होते हैं कि आप किसी भी पॉइंट की पोजीशन को लोकेट कर सके। समझ आ रहे हैं ना? तो इसकी पोजीशन को अगर आप लोकेट करें तो आपने ये रेफरेंस पॉइंट्स लगाने होंगे। ये जो रेफरेंस पॉइंट्स होते हैं ना, इनको हॉरिजॉन्टल कंट्रोल कहते हैं, ठीक है। सिमिलरली अगर इस पॉइंट का आप इलिवेशन फाइंड करना चाहते हैं, इसका रिड्यूस लेवल आप फाइंड करना चाहते हैं, तो आपने क्या करना होगा, यहाँ पे बेंचमार्क एस्टेब्लिश करना होगा ना, एक स्टैंडर्ड बेंचमार्क आपके पास होना चाहिए जिसका इलिवेशन जो है वो नोन हो। तो उससे फिर आप फ्लाई लेवलिंग की बेस पे किसी भी पॉइंट का इलिवेशन आप फाइंड कर सकते हैं। समझ आ रहे हैं? तो ये जो बेंचमार्क है इसको वर्टिकल कंट्रोल कहते हैं। सो हॉरिजॉन्टल कंट्रोल और वर्टिकल कंट्रोल जो है ये रेफरेंस पॉइंट्स होते हैं इन हॉरिजॉन्टल प्लेन एंड वर्टिकल प्लेन, जिसकी बेस पे हम किसी भी पॉइंट की पोजीशन को भी डिफाइन कर सकते हैं और किसी भी पॉइंट की इलिवेशन को भी फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। अब देखें हाइड्रोग्राफिक सर्वे में, सपोज अगर आपके पास एक एक रिवर है, ठीक है, इस रिवर की फॉर एग्जांपल इस पॉइंट पे आपने डेप्थ मेजर कर दिया, समझ आ रहे हैं ना, इस पॉइंट पे आपने डेप्थ मेजर कर दी, ठीक है। अब आप मैप प्रिपेयर कर रहे हैं, आप शीट ऑफ पेपर पे इसको ड्रॉ कर रहे हैं, तो ये पॉइंट जो है इसको आप किस तरह यहाँ पे प्लॉट करेंगे मैप में या प्लेन में, ये पॉइंट कहाँ पे होगा, समझ आ रहा है? तो इस पॉइंट की पोजीशन को डिफाइन करने के लिए सबसे पहले क्या होना चाहिए, रिवर के साइड्स पे आपके पास स्टैंडर्ड स्टेशंस होनी चाहिए, स्टैंडर्ड पॉइंट्स होनी चाहिए, जिन पॉइंट से आप इस पॉइंट का पोजीशन जो है वो डिफाइन कर सकते हैं। तो ये ए बी एंड सी जो है ये मेन स्टेशन है, ये स्टैंडर्ड स्टेशन है, ये रेफरेंस स्टेशन है। इन स्टेशन से आप किसी भी पॉइंट की विच विल बी लाइज इन वाटर बॉडीज, सो किसी भी पॉइंट की पोजीशन आप यहां से डिफाइन कर सकते हैं। तो फिर मैप में हम क्या करेंगे, देखें ये ए पॉइंट बी पॉइंट और सी पॉइंट ये हमारे रेफरेंस पॉइंट है, ये स्टैंडर्ड पॉइंट्स हैं, ये ऑलरेडी इस्टेब्लिश्ड पॉइंट्स होंगे, इनकी पोजीशन गिवन होंगे। तो पहले आप इन पॉइंट्स को ड्रॉ कर लें, तो ये ए बी सी जो है दीज आर नथिंग, दीज आर कॉल्ड द हॉरिजॉन्टल कंट्रोल पॉइंट्स, ये रेफरेंस पॉइंट्स हैं। अब हमने इस पॉइंट पे डेप्थ मेजर किया हुआ है ना, तो इस पॉइंट का पोजीशन आपके पास गिवन होगा स्टेशन ए और बी से, तो ए और बी से इस पॉइंट को लोकेट कर लें, और आपने यहाँ पे डेप्थ मेजर किया होगा, तो यहाँ पे लिखे कि सपोज यहाँ पे डेप्थ जो है 5 मीटर है, समझ आ रहे हैं। सिमिलरली एक और पॉइंट पे आपने डेप्थ मेजर किया हुआ है, तो इसका पोजीशन अगर आपने पॉइंट किया हुआ है विद रिस्पेक्ट टू स्टेशन सी एंड विद रिस्पेक्ट टू स्टेशन बी, तो बी और सी से आप इस पॉइंट को प्लॉट करके यहाँ पे लिखे कि सपोज यहाँ पे डेप्थ 4 मीटर था, समझ आ रहे हैं। सपोज अगर एक और पॉइंट है, इस पॉइंट को आपने लोकेट किया हुआ है विद रिस्पेक्ट टू स्टेशन बी और एक एंगल से, तो उस पॉइंट को प्लॉट कर लें विद रिस्पेक्ट टू दिस बी पॉइंट, इसका डेप्थ मेजर कर लें कि सपोज मेजर किया हुआ है आपने सपोज 5 मीटर है, तो नंबर ऑफ पॉइंट्स आपके पास आ जाएंगे, समझ आ रहे हैं। देन यू कैन जॉइन दी पॉइंट्स ऑफ इक्वल डेप्थ, जिन पॉइंट्स का डेप्थ इक्वल हो या सेम हो उसको आप ज्वाइन कर लें, तो आपके पास जो है वो नेविगेशन मैप्स बन जाएगा। सो मतलब ये था कि जिन पॉइंट्स का आपने डेप्थ मेजर किया हुआ है ना, इम्पोर्टेंट ये है कि उनका लोकेशन क्या है। सो फॉर दैट पर्पसेस यू विल हैव टू एस्टेब्लिश द हॉरिजॉन्टल कंट्रोल, और डेप्थ मेजर करने के लिए इलिवेशन फाइंड करने के लिए आपने बेंचमार्क को एस्टेब्लिश करना होगा विच इज कॉल्ड द वर्टिकल कंट्रोल, ठीक है। सो फर्स्ट स्टेप जो जी ए बी सी हॉरिजॉन्टल कंट्रोल पॉइंट है, कौन से ए बी सी सर जी, ये ए बी सी जो है ये आगे डिस्कस हो रहे स्लाइड्स में, ये लैंड
मीन नियर टू दी बैंक्स जो होते हैं, ये पॉइंट्स हम लगाते हैं स्टैंडर्ड पॉइंट्स। इन पॉइंट्स की कोऑर्डिनेट्स पहले हम फाइंड करते हैं, तो ये आपके पास स्टैंडर्ड पॉइंट्स होंगे, रेफरेंस पॉइंट्स होंगे। फिर वाटर बॉडी में आप जो सर्वे करते हैं तो किसी भी पॉइंट की लोकेशन जो है दे विल बी डिटरमाइंड विद रिस्पेक्ट टू दीज मेन पॉइंट्स। सो ये जो रेफरेंस पॉइंट है इनको हॉरिजॉन्टल कंट्रोल पॉइंट्स कहते हैं, ठीक है। और जिस तरह आप जो इलिवेशन फाइंड करते हैं तो उसके लिए आपको बेंचमार्क रिक्वायर्ड होते हैं। तो जो सिंपल बेंचमार्क जो है या एक डेटम सरफेस जो होते हैं उसको वर्टिकल कंट्रोल कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर वर्टिकल कंट्रोल पॉइंट मेन सी लेवल होता है सर। एग्जैक्टली मीन से लेवल होगा उसको हम डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है, कि वो तो कांस्टेंट नहीं होगा, क्योंकि उसमें अप्स एंड डाउन आ सकते हैं, सीजन बाय सीजन वो चेंज भी हो सकते हैं, मून की वजह से उसमें वेरिएशंस आ सकते हैं। तो आपने एवरेज मीन से लेवल जो है वो आपका एज अ वर्टिकल कंट्रोल होगा, ठीक है। सो द फर्स्ट स्टेप इन मेकिंग द हाइड्रोग्राफिक सर्वे इज टू एस्टेब्लिश द कंट्रोल पॉइंट्स बोथ हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल कंट्रोल। एज वी हैव डिस्कस कि सपोज अगर आपने एक वाटर बॉडी में डेप्थ को मेजर किया हुआ है तो उस डेप्थ सी सर्वे में हम क्या करते हैं, स्टार्ट में अगर सर्वे की डिफिनीशन ऑफ रिकॉल कर ले तो सर्वे क्या है, दैट इज द डिटर्मिनेशन ऑफ रिलेटिव पोजिशन ऑफ डिफरेंट पॉइंट्स, ठीक है। तो पोजिशन में क्या होता है कि आपने एक पॉइंट को डिफाइन करना होता है, उसकी लोकेशन को डिफाइन करना होता है। तो इस लोकेशन को या आप दो डिस्टेंसेस से डिफाइन कर सकते हैं विच इज कॉल्ड द कोऑर्डिनेट्स, या आप एक डिस्टेंस और एक एंगल से डिफाइन कर सकते हैं या दो एंगल से डिफाइन कर सकते हैं। और सी पोजिशन में हमें क्या होता है, एक ये इंफॉर्मेशन होते हैं और एक किसी पॉइंट का इलिवेशन हमें होते हैं कि इसका रिड्यूस लेवल क्या है या इसका इलिवेशन क्या है। तो सर्वे जो होते हैं उसमें हम ये तीन इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं, उसकी कोऑर्डिनेट और उसका सी, अगर मोर उसको समराइज कर लें तो सर्वे में हमें ये चीज रिक्वायर्ड होते हैं एक्स वाई एंड जेड। एक्स वाई जो है ये इसके हॉरिजॉन्टल कोऑर्डिनेट्स हैं और जेड जो है ये इसका इलिवेशन है। तो किसी भी पॉइंट की ये इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना दैट इज कॉल्ड द सर्वे। अब हाइड्रोग्राफिक सर्वे में अगर आप वाटर बॉडी में हैं, एक पॉइंट पे आपने डेप्थ मेजर कर दिया, इसका डेप्थ कितना है, अब इसका पोजीशन क्या है, सो दैट पोजीशन विल बी डिफाइंड विद रिस्पेक्ट टू सम रेफरेंस पॉइंट्स एंड दैट रेफरेंस पॉइंट्स विल बी कॉल्ड द हॉरिजॉन्टल कंट्रोल पॉइंट्स, ठीक है। सो द मेन ऑब्जेक्टिव इन हाइड्रोग्राफिक सर्वे इज टू डिटरमाइन द डेप्थ ऑफ द वाटर एट अ सर्टेन पॉइंट। रिमेंबर आपने एक स्पेसिफिक पॉइंट पे डेप्थ मेजर करना है, अब वो पॉइंट कहाँ पे है, उसका लोकेशन क्या है, उसका पोजीशन क्या है, फॉर दैट यू विल हैव टू डिफाइन द हॉरिजॉन्टल कंट्रोल, ठीक है। तो हॉरिजॉन्टल कंट्रोल जो है, ठीक है, अगर आपके पास ये एक रिवर है या एक सी है या वाटर बॉडी है तो हम क्या करते हैं कि वाटर की जो बैंक्स होते हैं, साइड जो होते हैं, वहां पे हम एक पॉइंट लेते हैं। सपोज एक ये पॉइंट होगा, ये हमारा एक स्टेशन होगा ए, ठीक है, यहाँ पे हम एक पॉइंट लेते हैं। सपोज ये स्टेशन बी होगा, ठीक है, यहाँ पे एक पॉइंट लेते हैं, ये स्टेशन सी होगा। जहाँ पे सपोज डायरेक्शन चेंज हो रहे हैं वहां पे आप पॉइंट्स ले लें, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे दूसरे साइड पे भी एक पॉइंट ले लें, फॉर एग्जाम्पल ए डैश है, यहाँ पे एक पॉइंट ले लें, बी डैश है, यहाँ पे एक पॉइंट ले लें, सी डैश है। सबसे पहले आपने क्या करना है, इन स्टैंडर्ड पॉइंट्स की पोजीशन को फाइंड करना है। इसको हम किस तरह फाइंड कर सकते हैं, देखें सी, इसको अगर इमेजिनरी लाइन से ज्वाइन कर ले, ये ए बी लाइन होगा, ये बी सी लाइन होगा, तो ये क्या हो रहा है, आपके पास एक ओपन ट्रेवर्स बन रहा है। तो सबसे पहले आपने इन स्टैंडर्ड पॉइंट की पोजीशन या इनकी कोऑर्डिनेट्स को फाइंड करना है, ठीक है। ट्रेवर्सिंग सर्वे करना होगा या जो है आप इसकी ट्राइंगुलेशन सर्वे के जरिए जो है इन पॉइंट्स को डिफाइन कर ले, ठीक है, ट्राइंगुलेशन सर्वे के जरिए। या फिर ये जो ट्राइंगल बन जाएंगे तो फिर हम क्या करते हैं, या फिर ये एंगल्स मजर कर लें, किसी एक साइड्स को मजर कर लें जिसको बेस लाइन कहते हैं, ठीक है, ये इंक्लूडेड एंगल्स को मजर कर लें प्रॉपरली रिपीटिशन मेथड से या रीआइट्रेशन मेथड से, ठीक है, और एक साइड को मजर कर लें। तो जिससे आप इन पॉइंट्स की कोऑर्डिनेट्स जो हैं कंट्रोल
कंसेक्यूटिव कोऑर्डिनेट्स या इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट्स जो हैं उनको आप कैलकुलेट कर सकेंगे। तो जब आपके पास इन रेफरेंस पॉइंट्स की कोऑर्डिनेट्स आ जाएं, तो इट मींस दैट यू हैव एस्टेब्लिश्ड द हॉरिजॉन्टल कंट्रोल पॉइंट्स। फिर इस वाटर बॉडी में किसी भी पॉइंट की अगर आप डेप्थ मेजर करना चाहते हैं तो उसका जो पोजीशन है वो इन पॉइंट से आपने फाइंड करना होगा, ठीक है। सो जो लार्ज साइज का सर्वे होते हैं उसमें हम ये जो मेन पॉइंट्स होते हैं दीज आर एस्टेब्लिश्ड बाय ट्रायंगुलेशन सर्वे, ठीक है, जो मेन पॉइंट्स होते हैं। और अगर आपने पर्दरली इनकी बीच में एक सेकेंडरी पॉइंट एस्टेब्लिश करना है तो उसको फिर टेडोलाइट के जरिए या ट्रेवर्स के जरिए जो है उसको एस्टेब्लिश करते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि हॉरिजॉन्टल कंट्रोल क्या है। तो दीज आर द रेफरेंस पॉइंट या दीज आर द स्टैंडर्ड पॉइंट्स बेस्ड ऑन व्हिच वी कैन फाइंड आउट द पोजीशन ऑफ एनी पॉइंट्स ऑन वाटर बॉडी। तो इन पॉइंट को किस तरह लोकेट करना है, दीज कैन बी लोकेटेड थ्रू ट्रायंगुलेशन सर्वे और ट्रेवर्सिंग सर्वे, ठीक है, क्लियर। Horizontal control, these are nothing, just the northing or easting या the xy coordinates, ठीक है। अब देखिए अगर ये A point है ना, ये एक standard point आपके पास आ गया, एक standard station आपके पास आ गया, इसकी xy coordinate आपने find कर दी। अब यहाँ पे water body में एक point है तो हम find कर सकते कि ये point इस A से कितने x distance पे है और कितने y distance पे है, तो आपके पास इस पॉइंट का x एंड y कोऑर्डिनेट आ जाएगा। तो ये x एंड y जो है a पॉइंट का, दीज आर कॉल्ड द हॉरिजॉन्टल कंट्रोल, ठीक है, ये एक रेफरेंस पॉइंट होगा। तो सिंपली मैंने आप लोगों को इस तरह डिस्कस किया। सिमिलरली वर्टिकल कंट्रोल जो है इट इज बेस्ड अपॉन अ सीरीज ऑफ बेंचमार्क एस्टेब्लिश्ड नियर द शोर लाइन, ठीक है। जहां पे सपोज अगर एक रिवर है तो लैंड के साथ ही जो बाउंड्री लाइन है दैट इज कॉल्ड द शोर लाइन। तो इसके साथ साथ जो है नॉर्मली बेंचमार्क एस्टेब्लिश्ड करते हैं, नॉर्मली 2 किलोमीटर डिस्टेंस पे, बेस्ड ऑन द रिक्वायरमेंट 1 किलोमीटर डिस्टेंस पे भी आप जो है यहाँ पे बेंचमार्क एस्टेब्लिश कर सकते हैं, बेस्ड ऑन विच जहां से जो है फिर आप वर्टिकल रीडिंग लेंगे। तो दीज आर कॉल्ड द वर्टिकल कंट्रोल पॉइंट्स, ठीक है, क्लियर है ये जी? यस सर। अच्छा, सो ये बेसिक रिक्वायरमेंट होता है ना, बिफोर गोइंग इनटू द डिटेल हाइड्रोग्राफिक सर्वे फर्स्ट यू हैव टू एस्टेब्लिश द हॉरिजॉन्टल कंट्रोल एंड वर्टिकल कंट्रोल पॉइंट्स, ओके। नाउ जो मेन ऑब्जेक्टिव है हाइड्रोग्राफिक सर्वे का, दैट इज टू नो अबाउट द अंडर वाटर फीचर्स या टू नो अबाउट द बेड कन्फिगुरेशन, ठीक है। वाटर बॉडी जो है उसकी बेड का टोपोग्राफिक मैप आपने प्रिपेयर करना होता है। तो उसमें जो मेजर ऑपरेशन होते हैं वो डेप्थ मेजरमेंट का होता है कि अगर एक वाटर बॉडी है उसकी डिफरेंट पॉइंट्स पे आप डेप्थ मेजर कर लें तो उन मेजरमेंट की बेस पे जो है आप पूरा इंफॉर्मेशन ऑब्टेन कर सकते हैं अबाउट द वाटर बॉडीज, ठीक है। सो दैट इज कॉल्ड द साउंडिंग, ठीक है, इसको साउंडिंग कहते हैं। सी द मेजरमेंट ऑफ डेप्थ बिलो द वाटर सरफेस आर कॉल्ड द साउंडिंग या दैट इज कॉल्ड द डेप्थ मेजरमेंट, ठीक है। अगर एक वाटर सरफेस है ना एंड यू आर इंटरेस्टेड टू मेजर द डेप्थ ऑफ वाटर बॉडी, that is called the depth measurement या that is called the sounding, ठीक है। तो sounding में most important क्या होते हैं कि इस point पे आपने depth measure कर दी, पूरा hydrographic survey क्या है, ये sounding है, ठीक है। So एक shoreline है कि boundary के साथ जो है उसकी connection किस तरह हो रहा है, melting किस तरह हो रहा है, उसकी boundary line को आप define कर लें, एक side वो है और दूसरा side जो है वो sounding है, ठीक है। इस पॉइंट पे आपने डेप्थ मेजर किया हुआ है तो ये पॉइंट कहां पे है और यहां पे ये डेप्थ कितना है, ठीक है, ये पूरा ऑब्जेक्टिव है, ठीक है, कि ये डेप्थ कितना है
और ये पॉइंट कहाँ पे है, इसका लोकेशन क्या है। तो लोकेशन को फाइंड करने के लिए इसको पोजीशन फिक्सिंग कहते हैं ना, कि इसका पोजीशन क्या है और इसका डेप्थ क्या है। सो फर्स्ट वी विल डिस्कस दिस वन, और फिर हमारे पास जो है डिफरेंट मेथड्स हैं कि इसकी पोजीशन को आप किस तरह फाइंड करेंगे। तो सिंपली जस्ट द मेजरमेंट ऑफ डेप्थ ऑफ वाटर बॉडी जो है दैट इज कॉल्ड द साउंडिंग। एंड द ऑब्जेक्टिव ऑफ द साउंडिंग इज जस्ट टू डिटरमाइन द कॉन्फिगरेशन ऑफ द बेड ऑफ द वाटर बॉडी, कि वाटर बॉडी का जो बेड है या जो बॉटम है उसकी बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना, उसकी कॉन्फिगरेशन स्टडी करना, उसकी अंडर वाटर फीचर्स फाइंड करना, ये इसके लिए हम साउंडिंग करते हैं, ठीक है। एंड दिस इज डन जस्ट बाय मेजरिंग फ्रॉम बोर्ड द डेप्थ ऑफ वाटर एट वेरियस पॉइंट। ठीक है, लार्ज वाटर बॉडी है ना, सी है या एक लार्ज लेक है, तो उसके डेप्थ आप किस तरह मेजर करेंगे। तो एक बोट के जरिए डायरेक्टली आप जाए और उसका डेप्थ जो है मेजर कर ले। लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है अगेन वो लोकेशन है, कि ये डेप्थ आपने कहाँ पे मेजर किया। बिकॉज एक वाटर बॉडी होती है ना, लार्ज साइज का वाटर बॉडी होता है, तो उसमें जो है आप टैप के जरिए तो मेजरमेंट नहीं कर सकते ना कि ये लैंड से कितने डिस्टेंस पे है, ठीक है। तो साउंडिंग आर रिक्वायर्ड फॉर दी प्रिपरेशन ऑफ चार्ट्स फॉर नेविगेशन विच वी हैव डिस्कस्ड, कि आपके पास जो है नेविगेशन चार्ट्स आ जाएं, ठीक है। सो देन यू कैन डिफाइन दी स्पेसिफिक पाथ फॉर डिफरेंट शेप्स एंड क्रूज, ठीक है। एंड ऑल्सो यू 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 कैन डिटरमाइन द क्वान्टिटी ऑफ मटीरियल विच विल बी रिक्वायर्ड इफ यू आर कटिंग सम एरिया, और अगर आप फिलिंग कर रहे हैं तो कितना कटिंग करना होगा, कितना फिलिंग करना होगा। फर्स्ट यू विल हैव टू नो अबाउट द डेप्थ ऑफ द वाटर, ठीक है। कि सपोज अगर आपको 40 मीटर डेप्थ रिक्वायर्ड है और अवेलेबल डेप्थ जो है फॉर एग्जाम्पल 30 मीटर है, एवरेज अवेलेबल डेप्थ 30 मीटर है, तो 10 मीटर तक आपने कटिंग करना होगा, ठीक है। एंड एनी टाइप ऑफ स्ट्रक्चर जो कंस्ट्रक्ट करते हैं, फर्स्ट यू विल नो अबाउट द डेप्थ ऑफ द वाटर बॉडी। तो सी के डेप्थ के लिए क्या क्या रिक्वायर्ड होते हैं, किस तरह हम उसको मेजर कर सकते हैं, कौन से इक्विपमेंट उसके लिए रिक्वायर्ड होते हैं, पहले वो डिस्कस करेंगे, और फिर जो है अब पोजीशन मेथड डिस्कस करेंगे कि किस तरह जहाँ पे आपने डेप्थ मेजर किया हुआ है ना, उसका पोजीशन आप किस तरह डिफाइन करेंगे, ठीक है। सो जो इक्विपमेंट रिक्वायर्ड होते हैं, सी मोस्ट इंपॉर्टेंटली एक शिप रिक्वायर्ड होगा, एक बोट रिक्वायर्ड होगा, एक सर्वे वेसल रिक्वायर्ड होगा कि आप जो है वाटर बॉडी में जा सकें। तो साउंडिंग बोर्ड जो है ये इट शुड बी सफिशेंटली रूमी एंड स्टेबल, ठीक है। उसमें प्रॉपर प्लेस अवेलेबल होना चाहिए, स्टेबल होना चाहिए। दो टाइप्स के बोट्स होते हैं, एक जो है उसका बॉटम जो है वो फ्लैट होता है, दैट विल बी यूज्ड फॉर स्टिल वाटर, ठीक है, या क्वाइट वाटर जो होते हैं उसके लिए यूज होते हैं। और एक शेप्स होते हैं या बोट्स होते हैं जिनकी ये बॉटम जो है ये राउंड होता है, देट विल बी यूज फॉर दी वी कैन से दैट देट विल बी यूज फॉर दी मूवेबल वाटर, या देट विल बी यूज फॉर दी रफ वाटर, ठीक है, रफ वाटर के लिए यूज होंगे। सिमिलरली इसको सर्वे वेसल कहते हैं, ठीक है। इसका पर्पस क्या होता है, जस्ट कि आप वाटर बॉडी में जा सके ना, तो इसमें प्रॉपर स्पेस होना चाहिए और लोगों के लिए जो सर्वे करते हैं, ठीक है, या पोजीशन फिक्सिंग के लिए अक्सर डिफरेंट इक्विपमेंट रिक्वायर्ड होता है, तो उसको प्रॉपरली रखने के लिए उसमें स्पेस अवेलेबल होना चाहिए, ठीक है। सिमिलरली इसमें प्रॉपर इलेक्ट्रिक पावर अवेलेबल होना चाहिए, ठीक है, कि अगर कोई पोजीशन फाइंड करने के लिए अगर कोई आप इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट यूज़ कर रहे हैं तो उसके लिए पावर प्रोवाइड होना चाहिए आपको, ठीक है। इसमें फ्यूल की प्रॉपर कैपेसिटी होनी चाहिए, ठीक है, और इसके प्रॉपर स्पीड होना चाहिए, मोस्टली फ्रॉम 6 किलोमीटर पर आवर टू 15 किलोमीटर पर आवर इसकी कैपेसिटी होनी चाहिए, ठीक है। तो एक बोट रिक्वायर्ड होगा। सिमिलरली साउंडिंग रॉड्स रिक्वायर्ड होते हैं, ठीक है, जिसके जरिए जो है आप डेप्थ मेजर कर सकते हैं। सो साउंडिंग रॉड्स या पोल्स, दीज आर नथिंग जस्ट जो है एक सर्कुलर रॉड्स होते हैं, मोस्टली टेम्बर से बने होते हैं, और इस पे ये ग्रेजुएशन होते हैं, ठीक है, जहाँ पे अगर आपने डेप्थ मेजर करना है तो बोट से उसको जस्ट इंसर्ट कर ले वाटर बॉडी में, ठीक। नॉर्मली इसका 5 सेंटीमीटर डायमीटर्स के होते हैं और
3 से 7 मीटर लेंथ के होते हैं, ठीक है। दीज कैन बी यूज्ड फॉर शेलो वाटर, ठीक है, कम डेप्थ वाले वाटर के लिए ये यूज्ड होंगे। अच्छा, अदर जो हमारे पास लीड लाइन्स हैं, इस तरह एक वायर होता है जिसके साथ ये टैग्स लगे होते हैं, ठीक है। अगर डेप्थ जो है वो ज़्यादा हो ना, तो फिर आप साउंडिंग रॉड्स यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। एफ डेप्थ इज ग्रेटर देन 6 मीटर, तो फिर ये लीड लाइन यूज होते हैं। एंड दीज आर जस्ट, जिस तरह हमारे पास एक सिंपल टैप होता है जिसमें आप, जिसके जरिए हम हॉरिजॉन्टल डिस्टेंसेस मेजर करते हैं, ठीक है। तो ये एक लीड लाइन होते हैं, इसके साथ एक हेवी वेट अटैच्ड होते हैं जिसके जरिए जो है ये लीड लाइन स्ट्रेट जो है वाटर में इंसर्ट होगा, ठीक है। एक साउंडिंग चेन है, जिस तरह हमारे पास ये हॉरिजॉन्टल मेजरमेंट्स हम कहते हैं ना चेन के जरिए, आप लोगों ने अगर प्रैक्टिकल्स किए हुए हैं इंजीनियरिंग चेन जो होते हैं, सिमिलरली साउंडिंग चेन होते हैं, ठीक है। इसके साथ ये डिफरेंट टैग्स लगे होते हैं, नॉर्मली 0.2 मीटर इंटरवल पे ये टैग्स होते हैं, ठीक है। अगेन इसके साथ ये हेवी वेट अटैच्ड होते हैं, एंड इट कैन बी यूज्ड फॉर डीप वाटर, ठीक है। साउंडिंग चेन है, एक जो है साउंडिंग लीड है, ये वेट जो लीड लाइन या साउंडिंग चेन के साथ अटैच्ड होते हैं, नॉर्मली इसका जो वेट होता है 2.5 किलोग्राम से 12.5 किलोग्राम तक इसका वेट होता है, ठीक है। जस्ट टू कीप दैट साउंडिंग चेन या लीड लाइन वर्टिकल, ठीक है, प्रॉपरली ये वेट उसके साथ अटैच होता है, तो उसको जब आप रिलीज कर लें तो लीड लाइन जो है ये वर्टिकली वाटर में इंटर होगा। एंड वंस द लीड जो है ये जब ये बॉटम तक पहुंच जाए, तो सरफेस के साथ जो चेन होगा, ठीक है, वाटर सरफेस के साथ वहाँ पे जो चेन है वहाँ पे आप रीडिंग ले लें कि कितना डेप्थ है इस पॉइंट पे, ठीक है। नाउ अडेज जो है साउंडिंग मशीन भी अवेलेबल है, ठीक है। इस तरह एक पुली होते हैं जिसके साथ पियानो वायर जो है ये वाउंड होता है इसके साथ, ठीक है। जब आप इसको रिलीज कर लेना, इस वेट को रिलीज कर ले, तो ये क्या होगा, ये वाटर बॉडी में इंसर्ट होगा, ये नीचे चला जाएगा, या फिर ये व्हील जो है इसके रिवॉल्यूशन हो जाएंगे। कितने रिवॉल्यूशन हो रहे हैं, सो नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन जो है इसके सरकमफेरेंस के साथ मल्टीप्लाई कर लें, बिकॉज इसका डायमीटर गिवन होगा, तो सरकमफेरेंस मल्टीप्लाइड बाय नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन। मीन अगर आप इस वेट को रिलीज कर लेना, तो ये वायर नीचे जाएगा ना वाटर बॉडी में, और ये व्हील जो है ये रिवॉल्व होगा, तो नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन मल्टीप्लाइड बाय द circumference, it will give you the depth of the water body, ठीक है। तो आजकल जो है इसको आप modernize भी कर सकते हैं, कि इसको जो है किसी electronic device के साथ connect कर ले, कि वो measure कर ले number of revolution को, और directly वो multiply कर ले circumference के साथ, तो आपको यहाँ पे देखा कि इतना depth है, ठीक है। Similarly phytometer भी है, अब ये जो है ये एडवांस ओशन साउंडिंग मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है, एक इलेक्ट्रिक डिवाइस है विच कैन मेजर द डेप्थ ऑफ वाटर बेस्ड ऑन द साउंड वेव्स, ठीक है। यहाँ से आप साउंड वेव्स रिलीज कर लेना, तो नीचे जाके बॉटम से वापस रिफ्लेक्ट हो जाएंगे, तो कितने टाइम में ये वापस आ गए, ठीक है। तो वी नो द वेलोसिटी ऑफ साउंड इन वाटर डिवाइड बाई टाइम, इट विल गिव यू 2 टाइम ऑफ द डेप्थ, बिकॉज ये एक दफा फिर नीचे गया हुआ है फिर वापस आया हुआ है ना, तो टोटल डिस्टेंस क्या होगा, 2 टाइम ऑफ द डेप्थ बराबर होगा ना। सो डेप्थ विल बी इक्वल टू वेलोसिटी ऑफ द साउंड इन वाटर बॉडीज डिवाइड बाई 2 टाइम ऑफ द टाइम पीरियड, सो आपके पास जो ये डेप्थ आ जाएगा, ठीक है। सिमिलरली सेक्सपेंट है, ये एक इम्पॉर्टेंट इक्विपमेंट है, जिस तरह हमने डिस्कस की ना कि वाटर बॉडी की किसी भी पॉइंट पे तो आप डेप्थ मेजर कर लेंगे, लेकिन उसका पोजीशन डिफाइन करने के लिए समटाइम आपको डिस्टेंस मेजर करना होता है या एंगल मेजर करना होते हैं। तो सेक्सटेंट जो है ये एक पोर्टेबल और एक्यूरेट हैंड इंस्ट्रूमेंट है विच कैन बी यूज फॉर मेजरिंग एंगल्स फ्रॉम बोट, ठीक है। मीन आप बोट में, आप बोट पे खड़े हुए हैं और किसी रेफरेंस पॉइंट से, किसी हॉरिजॉन्टल कंट्रोल से, किसी आप जो है ये एंगल मेजर कर सकते हैं विद रिस्पेक्ट टू द सेक्सटेंट,
So it is just a portable hand instrument which is used for measurement of angle from the boat in hydrographic survey. Okay. So it can also be used during the sounding. Okay. Signals होते हैं, जिस तरह अगर ये horizontal control points हैं, तो water body से आपको ये किस तरह नजर आएंगे ना, तो इसके ऊपर यहाँ पे signals लगाते हैं, जिस तरह हमारे पास ranging rods होते हैं, तो signals again जिस तरह एक rod type का होता है, इसके ऊपर different symbols लगे होते हैं, कि वो आपको दूर से clearly visible हो, ठीक है? तो signals जो है, these are required just to for the reference point, representation of the reference point, जिससे आप जो है angle और observation फिर ले सके, ठीक है? जिस तरह हमारे पास ranging rods होते हैं ना, इसी तरह hydrographic survey में हमारे पास इस तरह एक rod होते हैं और इसकी top में यहाँ पे एक signals होते हैं, because जब आप large water bodies में survey करते हैं, so वो number of kilometers में आप जा सकते हैं ना site से large sea में, तो आपको साइट पे या बैंक पे जो रेफरेंस पॉइंट है वो किस तरह आपको विजिबल होगा, तो उसके ऊपर जो है अपने ये सिग्नल्स लगाने होंगे, ठीक है? नाउ एक रेंज होते हैं सर जी, सर ये 2 मीटर की केस में सर ये साउंड वेव तो इसका डायरेक्शन तो बिल्कुल पॉइंट नहीं होता है सर, ये तो मतलब इसका डायरेक्शन तो स्प्रेड सा होता है, तो ये तो दूसरी जगह से भी रिफ्लेक्ट हो सकता है ये साउंड वेव। देखिए जिस मशीन के जरिए वो साउंड वेव्स को इमिट करते हैं उनका मोमेंट वर्टिकल होता है और वो तभी रिफ्लेक्ट होंगे जब वो बॉटम के साथ इंटरसेक्ट हो जाए। हाँ ये पॉइंट है कि अगर बॉटम से पहले यहाँ पे अगर कोई सस्पेंडेड ऑब्जेक्ट है जिससे ये साउंड वेव्स जो है ये फास ना हो सके तो ये वहां से रिफ्लेक्ट होंगे, ठीक है? तो देखिए हर एक प्रोसीजर के एडवांटेजेस भी होते हैं डिसएडवांटेजेस भी होते हैं। एडवांटेजेस का ये है कि ये क्विक मेथड है और डायरेक्टली आपको रिजल्ट्स देगा, लेस टीडियस है, कैलकुलेशन ज्यादा रिक्वायर्ड नहीं होंगे, लेकिन डिसएडवांटेज ये है कि इसकी एक्यूरेसी जो है ये इफेक्ट हो सकती है, ठीक है? यस सर। अच्छा रेंज जो है दैट इज अ लाइन ऑन व्हिच वी आर टेकिंग द साउंडिंग। देखिए अगर एक रिवर है ना, इसमें आप रेंडमली आप रीडिंग नहीं ले सकते, पहले हम क्या करते हैं कि अपने लिए एक इमेजिनरी लाइन डिफाइन करते हैं कि इस लाइन के ऊपर हम जाएंगे और साउंडिंग लेंगे, रीडिंग्स लेंगे। पहले यहाँ पे आप रीडिंग ले लें, फिर यहाँ पे रीडिंग ले लें, फिर यहाँ पे ले लें, ठीक है? तो ये जो डिफरेंट लाइन्स होते हैं जिसकी ऊपर हम डेप्थ मेजर करते हैं, दीज लाइन्स आर कॉल्ड दी रेंज लाइन, ठीक है? ये इमेजिनरी लाइन होते हैं वाटर बॉडीज में, ठीक है? अब देखे ना यहाँ पे अगर आपको नजर आ रहा हो ये एक स्टेशन है जिसकी जिसके साथ एक सिग्नल लगा हुआ है, तो इसके साथ बिल्कुल देखिए ये एक शोर लाइन है, ये एक बाउंड्री लाइन है, तो परपेंडिकुलर टू दिस शोर लाइन आपने इस लाइन के ऊपर जाना होगा, बोट जो है इस लाइन के ऊपर मूव होगा और डिफरेंट इंटरवल पे आप डेप्थ मेजर करते जाए, तो इस लाइन के ऊपर जो है आप डेप्थ मेजर करें दिस लाइन इज कॉल्ड द रेंज लाइन, ठीक है? एंड मोस्टली ये जो रेंज लाइन होता है ये एक दूसरे को पैरेलल होते हैं और शोर लाइन को परपेंडिकुलर होते हैं, ठीक है? एंड नॉर्मली द डिस्टेंस बिटवीन दीज टू रेंज लाइन विल डिपेंड ऑन योर रिक्वायरमेंट, कि अगर मोर एक्यूरेट साउंडिंग मैप प्रिपेयर करना है तो इनके दरमियान जो डिस्टेंस है ये कम होगा, ठीक है? और अगर अप्रोक्सीमेट काम करना है या रफ काम करना है तो ये जो डिस्टेंस है इनके दरमियान ज्यादा होगा फिर, ठीक है? नॉर्मली जो स्पेसिंग होते हैं रेंज लाइन के दरमियान ये 6 मीटर से 30 मीटर तक होता है, मीन दो रेंज लाइन के दरमियान जो स्पेस होते हैं इट विल बी फ्रॉम 6 मीटर टू 30 मीटर। फिर हर रेंज लाइन के ऊपर जो है अपनी रीडिंग लेना होता है, अगेन ये रीडिंग आप क्लोजली भी ले सकते हैं या डिस्टेंस भी ले सकते हैं, 5 मीटर इंटरवल पे ले ले, 10 मीटर इंटरवल पे ले ले, अगेन इट विल बी डिपेंड ऑन योर रिक्वायरमेंट, ठीक है? तो दीज आर कॉल्ड दी रेंज लाइन, कि यहाँ पे ये शोर लाइन है, ये बाउंड्री लाइन है, तो ये जो पॉइंट्स है दीज आर दी कंट्रोल पॉइंट्स, हॉरिजॉन्टल कंट्रोल पॉइंट्स या रेफरेंस पॉइंट है, ठीक है? देखिए यहां से
एक इमेजनरी लाइन आप कंसिडर करेंगे विच विल बी कॉल्ड द रेंज लाइन। अब इन हर एक पॉइंट पे जो है आप डेप्थ मेजर कर लें और इसका पोजीशन ऑफ पॉइंट। अब देखिए ये जो वैल्यूज लिखे हुए हैं दीज आर दी डेप्थ, ठीक है। तो फिर आप इक्वल डेप्थ की जो वैल्यू है उसको आप ज्वाइन कर लें तो आपके पास जो है वो नेविगेशन मैप जो है वो बन जाएगा, ठीक है। सो जिस लाइन के ऊपर आप डेप्थ मेजर करते हैं उसको रेंज लाइन कहते हैं, ठीक है। नाउ जो साउंडिंग पार्टी होते हैं कि लोग से रिक्वायर्ड होते हैं वे सर, इन केस ऑफ सीजीज की मतलब देन इनफाइनाइट होती है, तो इस केस में हम रेंज लाइन किस तरह लेंगे? देखें यहाँ पे, देखें ये अगर आपको नजर आ रहा हो इस फिगर में दूसरा बैंक जो है विजिबल नहीं है, ठीक है। तो आपने सम स्पेसिफिक डिस्टेंस तक फिर मजर करना होता है, तो कितना आप जाएंगे जितने एरिया में आप इंटरेस्टेड हैं तो उतना आप रेंज लाइन में चले जाएं। नॉर्मली किलोमीटर्स में आप जा सकते हैं, 1 किलोमीटर 2 किलोमीटर मीन जिस एरिया में आप इंटरेस्टेड हैं, जहां पे आप स्ट्रक्चर कंस्ट्रक्ट करना चाहते हैं तो उसी एरिया में आप जो है उसकी साउंडिंग करेंगे ना, ठीक है। तो वो एरिया जो है उसको कवर कर ले फिर जितना मैक्सिममली पॉसिबल हो, ठीक है। अच्छा फिर साउंडिंग के लिए कौन कौन से लोग रिक्वायर्ड होते हैं? तो एक सर्वेयर होते हैं या चीफ ऑफ द पार्टी होते हैं, हेड होते हैं, ठीक है। ही डायरेक्ट्स एंड सुपरवाइज ऑल ऑपरेशंस, ठीक है। एंड वो ये इंश्योर करता है कि बोट जो है वो एग्जैक्टली रेंज लाइन के ऊपर जा रहा है, वो सिग्नल्स भी देते हैं, डायरेक्शंस देते हैं, ऑपरेशंस को सुपरवाइज करते हैं, ठीक है। तो एक हेड ऑफ द पार्टी होता है। एक जो है इंस्ट्रूमेंट मैन होते हैं, ठीक है। सपोज अगर यहाँ पे आप रीडिंग्स लेते हैं तो इसी टाइम पे पोजीशन फाइंड करने के लिए आपने इंस्ट्रूमेंट के जरिए रीडिंग लेना होगा। सपोज सेक्सटेंट के जरिए आप एंगल मेजर करना चाहते हैं या टेडुलाइट के जरिए आप रीडिंग्स लेना चाहते हैं, तो एक इंस्ट्रूमेंट मैन होगा, ठीक है। एक रिकॉर्डर होगा, ठीक है। एक तो ये है ना, इसको लीड मैन कहते हैं जो प्रैक्टिकली मेजर करते हैं डेप्थ को, ठीक है, साउंड रॉड्स को या साउंडिंग चेन को या लीड लाइन को इंसर्ट करते हैं ना वाटर बॉडी में, उसको लीड मैन कहते हैं। तो जब वो डेप्थ मेजर करेगा उसी टाइम पे पोजीशन के लिए रीडिंग्स लेंगे, तो दोनों जो है एट अ टाइम वो कॉल करेंगे रिकॉर्डर को, तो रिकॉर्डर जो है वो अपने पास प्रॉपरली नोट करेगा, ठीक है। बोट क्रूज होते हैं जो बोट को जो है ऑपरेट करते हैं, सो नॉर्मली 2 or 3 एक्सपीरियंस पर्सन रिक्वायर्ड होते हैं, ठीक है। सिग्नल मैन होते हैं जो आपको साइड से या बैंक से आपको डायरेक्शन देते हैं कि स्टेशन यहाँ पे है, रेफरेंस स्टेशन यहाँ पे है। तो सिग्नल मैन होते हैं, बूट क्रो होते हैं, लीड्स मैन, रिकॉर्डर, ये पूरा एक पार्टी होता है, इसको साउंडिंग पार्टी कहते हैं, ठीक है। मेकिंग द साउंडिंग, सो एज वी हैव डिस्कस्ड दैट अप टू अ डेप्थ ऑफ 20 meters द साउंडिंग आर मेड व्हाइल द बोट इज इन मोशन, ठीक है। सपोज अगर डेप्थ जो है वो कम हो, शेलो वाटर हो, ठीक है, तो आप बोट जो है वो मोमेंट में होगा और क्विकली जो है आप चेन को इंसर्ट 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 कर लें और एक बंदा जो है वो पोजीशन के लिए रीडिंग्स लेंगे, ठीक है। सो क्विकली जो है वो कम हो सकता है फिर, तो अगर डेप्थ जो है वो कम हो, मैक्सिमली 20 meters तक हो, तो यू कैन टेक द साउंडिंग व्हेन द बोट इज इन मोशन, ठीक है। अगर साउंडिंग जो है आप साउंडिंग रॉड के जरिए करते हैं तो जो लीड्स मैन होते हैं वो द लीड मैन स्टैंड इन द बोट एंड प्लंज इट इन द फॉरवर्ड डायरेक्शन फॉर इन अ डेप When it reach the bottom, it will in vertical position. ठीक है, मीन बंदा जो है यहाँ पे खड़ा होता है ना, वो रॉड को यहाँ पे इंसर्ट करते हैं वाटर बॉडी में। तो देखिए डेप्थ आप यहाँ पे मेजर करते हैं, लेकिन पहले से आपने रॉड को फॉरवर्ड डायरेक्शन में इंसर्ट करना होगा। अब देखें जब बोट इस पॉइंट तक पहुंच जाए तो रॉड जो है वो एग्जैक्टली वर्टिकल हो जाएगा और क्विकली जो है आप रीडिंग ले लें, ठीक है। Similarly, the nature of bottom जो है वो observed होता है, I mean depth आप ले लेते हो, recorder जो है उसको नोट करते हैं अपने साथ नोटबुक में, अगेन इंटरवल बेस पे टाइम भी नोट करते हैं साथ में, ठीक है, पोजिशन भी नोट करते हैं कि ये डेप्थ आपने कहाँ पे मेजर की, कितने टाइम पे मेजर की, कितने कौन सी पोजिशन पे आपने मेजर किए हैं, ठीक है। और अगर साउंडिंग जो है आप
साउंडिंग लाइन से मेजर करते हैं ना, ठीक है। सो द लीडिंग जो है उसको आप लीडिंग प्लंज द लीड फॉरवर्ड एट सच दैट द लाइन विल बिकम वर्टिकल एट पॉइंट वेयर द साउंडिंग इज टू टेक अगेन मीन। अगर देखें बोट यहाँ पे है, अब डेप्थ यहाँ पे मेजर करना चाहते हैं, तो यहां से आप साउंडिंग चेन को पेंक दे, ठीक है, उसको आप रिलीज कर ले, तो जब बोट यहां पे पहुंचेगा तो लीड लाइन जो है वो एग्जैक्टली वर्टिकल होगा। तो यहाँ पे डायरेक्टली आप रीडिंग नोट कर ले, रिकॉर्डर को कॉल कर ले, वो अपने साथ नोट कर देगा, साथ में टाइम भी नोट कर ले और इसकी पोजीशन भी नोट कर देगा, ठीक। और अगर वाटर जो है डीप है और स्टिल वाटर है, मीन क्वाइट है, तो आप बोट को प्रॉपरली स्टॉप करके एक पॉइंट की जो है डेप्थ को मेजर कर ले, ठीक है।